Hello friends, this is Akib Ali and welcome back to our channel GV Witmover. So guys, in today's lecture we will discuss about the important concepts of geography. Yani ki SSC CGL ka jo crash course hai aaj guys wo hai bhugol ke upar, theek hai? So guys, in the previous lecture we had discussed about the two layers of atmosphere, that is troposphere and stratosphere, and continuing with that lecture we will discuss the remaining three layers and some important facts about sun and the atmospheric pressure. Okay. तो गाइस, पिछले लेक्चर में हमने दो लेयर्स के बारे में बात करी थी, यानी कि ट्रोपोस्फेयर और स्ट्रेटोस्फेयर, जिसको हिंदी में भी बताया था मैंने, समताप मंडल वगैरह, ठीक है? तो गाइस, आज उसी को हम करेंगे कंटिन्यू. जो बाकी की तीन लेयर्स बच गई हैं हमारी, कौन कौन सी हमारी है? एक्सोस्फेयर, मीजोस्फेयर और थर्मोस्फेयर, इसके बारे में पढ़ेंगे, ठीक है? और थोड़ा बहुत सन के बारे में पढ़ेंगे और एटमोस्फेयरिक प्रेशर के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है? ताकि ये हमारा एटमोस्फेयर आज सारा फिनिश अप हो जाए, ठीक है? सो गाइस, लेट्स स्टार्ट. So the first layer, that is after stratosphere, is mesosphere. Okay, so the point here is it lies above the stratosphere. Okay guys, so stratosphere was ending at stratopause, and after that the layer that starts is the mesosphere. It lies above the stratosphere. It extends to the height of 80 kilometers. Okay, it extends to the height of 80 kilometers. Here the temperature decreases again and falling as low as minus 90 degrees. So the question again arises here is why this temperature is decreasing. The temperature is decreasing because the density of air is decreasing. As the density of air is decreasing, its thickness is decreasing, due to which it cannot absorb the amount of heat it was absorbing in case of stratosphere, due to which its temperature will decrease. So guys, kehne ka kya matlab hai yahan par? Ye jo hamari mesosphere hai, ye कहाँ से स्टार्ट हो रही है, यानी कि जो हमारा मध्य मंडल है, ठीक है, जहाँ पर हमारी स्ट्रेटोस्फीयर खत्म हो रही है. और हमारी स्ट्रेटोस्फीयर खत्म हो रही है किस पर? स्ट्रेटोपॉज पर, ठीक है? तो स्ट्रेटोपॉज के बाद जो लेयर स्टार्ट होगी गाइज, वो होगी मीजोस्फीयर, ठीक है? इसकी हाइट क्या है? 80 किलोमीटर, ये 80 किलोमीटर की ऊंचाई तक फैली हुई है, ठीक है? सो आगे इसकी बात वही आ जाती है, हेयर द टेम्परेचर डिक्रीजेज अगेन, फॉलिंग एज लो एज -90 डिग्री सेंटीग्रेड. जैसे कि गाइज हमने पढ़ा था ट्रोपोस्फेयर में कि टेम्परेचर डिक्रीज हो रहा है, तापमान घट रहा है, ठीक है? ऐसे ही यहाँ पर भी मीजोस्फेयर में भी टेम्परेचर डिक्रीज हो रहा है. तो ये टेम्परेचर डिक्रीज क्यों हो रहा है? क्योंकि इसकी घनत्व, वहाँ पर जो इस लेयर की जो डेंसिटी है वो कम हो रही है. उस डेंसिटी के कम होने के कारण से ये क्या, वो उतनी एनर्जी जो कि सन से आ रही है, ठीक है, हमारे सूरज की जो ऊर्जा आ रही है, ये उतनी उसको अब्सॉर्ब नहीं कर पा रहा है. सो इट्स टेम्परेचर इज डिक्रीजिंग एंड इट डिक्रीजेस अप टू -90 डिग्री सेंटीग्रेड, यानी कि -90 डिग्री सेंटीग्रेड के रूप में ये घटता है. सो गाइस, मीजोस्फेयर में इतना ही था, लेट्स मूव ऑन. ये थर्मोस्फेयर आ जाता है नेक्स्ट. सो दिस थर्मोस्फेयर इज वेरी मच वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. सो लेट्स डिस्कस अबाउट इट. After the mesosphere, thermosphere starts. Okay, this layer extends to a height of about 513 kilometer. Okay, so its height is about 513 kilometer. In this layer, temperature rises up to 2400 degrees. Okay, so you can imagine that here the density of air will be very large. Okay, so the temperature is increasing. That is about 2482 degrees. Okay, so the next point here is, this increase is due to the fact that the layer absorb the X-rays and UV rays. So the next point is here explaining why the temperature is increasing in case of thermosphere. So the temperature is increasing because that layer is so thick that it can absorb the X-rays and as well as the UV rays. Okay, yani, that is ultraviolet rays and the X-rays. Okay, these rays can be absorbed, and due to which the temperature is increasing so largely. Okay, the fifth point here is, it also protects the earth from meteors because its high temperature burns up nearly all the debris coming towards the earth. That means whenever some kind of debris or any unfunctionable satellite is coming towards the earth to destroy the earth, what happens is when that debris is passing through this layer, that is the thermosphere, its temperature is so high that it burns up that debris or meteor. Okay, so this was the fact about thermosphere. Moreover, in the next slide we will discuss why this layer, that is thermosphere, is also known as ionosphere. Okay, so you must think that why thermosphere is known as the ionosphere. So guys, ab humne kya padha abhi tak ki ye jo thermosphere hai ये हमारे मीजोस्फेयर से ऊपर होती है, ठीक है? मीजोस्फेयर के जस्ट जो ऊपर होता है वो है हमारा थर्मोस्फेयर, ठीक है? अगली लेयर थर्मोस्फेयर स्टार्ट हो जाती है. इसकी जो हाइट है गाइस, वो है 513 किलोमीटर तक, ठीक है? 513 किलोमीटर तक ये एक्सटेंड करती है इसकी हाइट. उसके बाद इन दिस लेयर टेम्परेचर राइजेज अप टू 2482.2 डिग्री सेंटीग्रेड, यानी कि इस परत का तापमान 2482 डिग्री के आसपास लगा लो,
पहुंचता है, ठीक है। अब ये क्यों इतना ज़्यादा क्यों बढ़ जाता है गाइज, क्योंकि इसकी इस लेयर की थिकनेस बहुत ज़्यादा है। जब थिकनेस बहुत ज़्यादा है तो ये क्या करता है, ये एक्स किरणों को और यूवी किरणों को अवशोषित करता है, यानी कि उनको अब्जॉर्ब करता है, ठीक है। इनको अब्जॉर्ब करने के कारण से क्या होता है, ये टेम्परेचर बढ़ जाता है बहुत ज़्यादा, क्योंकि ठीक है ये काफ़ी हाई एनर्जी वाली किरणें हैं, ठीक है, जो कि सन से आ रही हैं, ठीक है, तो इनको एब्जॉर्ब कर लेता है, जिसकी वजह से टेम्परेचर इंक्रीज हो जाता है। फिर फिफ्थ पॉइंट जो हमारा आ जाता है कि इसका क्या फ़ायदा है, कि ये पृथ्वी को उल्का से भी बचाता है, यानी कि मीटियोर से भी बचाता है, यानी कि जो पत्थर वगैरह, जो स्पेस के मोटे मोटे पत्थर होते हैं, जब कभी कभार अर्थ की तरफ आ रहे होते हैं, ठीक है, जिससे अर्थ डिस्ट्रॉय हो सकती है, तो क्या होता है कि जब वो इस लेयर से, यानी कि थर्मोस्फीयर से पास हो रहे होते हैं, तो क्या होता है, क्योंकि ये गर्म बहुत होती है थर्मोस्फीयर, तो ये उनको वहीं के वहीं जला देती है, ठीक है। तो ये था इसके बारे में, थर्मोस्फीयर के बारे में। सो अपना जो अगला क्वेश्चन मैं बताने वाला था कि थर्मोस्फीयर को आयनोस्फीयर भी बोलते हैं, ठीक है, ये क्यों बोलते हैं, क्या बोलते हैं, इसको अभी अगली स्लाइड में डिस्कस करते हैं। सो गाइज लेट्स डिस्कस व्हाई थर्मोस्फीयर इज नोन एज द आयनोस्फीयर। Why thermosphere is known as ionosphere? First of all, ionosphere, we must know about the ions. Okay, so what are ions? Basically, these are the charged particles. In chemistry, we had discussed them in detail, ions. Okay, you can find them in atomic structure. Okay, why we call thermosphere as ionosphere? So its explanation is, due to the presence of X-rays and UV rays, the gas molecules breaks up into positive and negative charges or ions. Okay, thus this layer is also known as the ionosphere. So what happens is, the X-rays and the UV rays, basically these are also the charged radiation. So what happens is, they creates a charge separation in that layer. Okay, so you must remember that due to these radiations only, that is X-rays and UV rays, the ions are produced in the gases. Okay, so due to these ions, we also say this layer as ionosphere due to the formation of positive and negative charges. Okay, so the next point, तो पहले इसको डिस्कस कर लेते हैं थोड़ा सा, कि हिंदी में भी, कि जो हमारी ये थर्मोस्फेयर को आयनोस्फेयर क्यों बोला जाता है, ठीक है, यानी कि थर्मोस्फेयर को आयन मंडल के रूप में क्यों जाना जाता है। तो गाइज इसका जो सिंपल सा वो है, कि वही जो हमने पिछले पॉइंट में पढ़ा था, कि ये लेयर क्या करती है, यूवी रे और एक्स रे, ठीक है, यूवी किरण और एक्स किरणों को अवशोषित कर लेती है, ठीक है, उनकी उपस्थिति के कारण गैस अणुओं को सकारात्मक और नकारात्मक शुल्क या आयनों में तोड़ा जाता है, यानी कि पॉजिटिव और नेगेटिव, यानी कि धनायन और ऋणायन, ठीक है, उसमें इनको जो गैस के जो अणु हैं उनको तोड़ा जाता है इसमें, ठीक है, तो चार्ज सेपरेशन आ जाती है, कुछ प्लस की कुछ माइनस की, बस आप ये याद रखना, ठीक है, प्लस और माइनस की ये सेपरेशन आ जाती है गैस के मॉलिक्यूल्स के अंदर, जिसकी वजह से हम इसको आयनोस्फेयर भी बोलते हैं, यानी कि आयन मंडल, ठीक है, इस प्रकार इस परत को आयन मंडल के रूप में भी जाना जाता है, ठीक है। सो गाइज मूविंग ऑन टू द सेकेंड पॉइंट, द सेकेंड इज ऑल्सो वन ऑफ द मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट, दैट वाई थर्मोस्फेयर इज हेल्पफुल इन कम्युनिकेशन। ओके, because I had written in this last line, thus this layer also helps in the long distance communications. So what happens is, the electrically charged gas molecules of the thermosphere reflect radio waves from the earth back into the space. So what happens is, the radio waves coming from the earth are basically, when they reaches till this layer, that is thermosphere, so what happens is, these radio waves are being reflected back towards the different spaces of Earth. Okay, so what happens is, communication is increasing. Okay, radio waves can, their reach increases. Okay, so we can say that this layer also helps in the long distance communications. So guys, hota kya hai, ye jo electrically charged gas molecules hote hain, hota kya hai, jab Earth se radio waves ja rahi hoti hain, theek hai, टेलीकम्युनिकेशन स्टेशंस वगैरह से, जब रेडियो वेव्स इस लेयर तक पहुंच रहे होते हैं, और बड़ी स्पीड बहुत ज़्यादा फास्ट होती है उनकी, ठीक है, तो क्या करता है, ये जो गैस मॉलिक्यूल्स होते हैं, ठीक है, क्योंकि अब इन पर चार्ज लग चुका है, ठीक है, आयन्स हैं इनमें, ठीक है, तो ये क्या करते हैं, ये रिफ्लेक्ट कर देते हैं उस रेडियो वेव्स को डिफरेंट डिफरेंट प्लेसेस पर अर्थ की, ठीक है, तो जिसकी वजह से क्या होता है कि रीच बढ़ जाती है, ठीक है, उन रेडियो वेव्स की और ज़्यादा, ठीक है, तो मोड ऑफ कम्युनिकेशन के लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है, ठीक है, तो काफ़ी सैटेलाइट्स वगैरह, नहीं सैटेलाइट्स तो नहीं मैं कहूँगा, इधर आएंगे, क्योंकि वो तो जल जाएंगे क्योंकि टेम्परेचर ज़्यादा है, ठीक है, तो जो हमारी सैटेलाइट्स होती है ना, वो एग्जोस्फेयर, जो अगली हम लेयर पढ़ेंगे ना, उसमें रखी जाती हैं, ठीक है, होता क्या है कि एग्जोस्फेयर एकदम आउटर मोस्ट लेयर है
अर्थ की हाँ ठीक है आउटर मोस्ट लेयर है. सो होगा क्या, वो अर्थ के ऑर्बिट से थोड़ा दूर चली जाएगी जिसकी वजह से वो वापस नहीं गिरेगी अर्थ की तरफ. वहाँ पर ग्रेविटेशन पुल भी जीरो हो जाता है, ऑलमोस्ट जीरो हो जाता है ठीक है, तो वहाँ पर ही रहेगी वो सैटेलाइट. ओके सो गाइज दिस वॉज ऑल अबाउट दी थर्मोस्फेयर. सो मूविंग ऑन एक्सोस्फेयर. सो गाइज फर्स्ट ऑफ ऑल दिस लेयर दैट इज एक्सोस्फेयर, इट इज द आउटर मोस्ट लेयर ऑफ द एटमोस्फेयर. ओके इट इज द आउटर मोस्ट लेयर वेयर there is no gravitation effect. Okay, there is not at all any kind of gravitation effect due to which we can launch their satellite easily. Okay, so satellites are being placed here. Okay, and as there is not any gravity, okay, so satellites cannot be pulled back towards the earth, so they can be placed here easily and can perform easily. Okay, so this was the major advantage of exosphere. It is the outermost layer and it extends up to the 960 kilometers. Okay, so it extends up to 960 kilometers. Temperature range is about 300 to 1650 degrees. Okay, so our satellites are designed in such a way that they can bear this temperature. Okay, so the fourth point here is this layer contains traces of gases like oxygen, nitrogen, argon and helium because the lack of gravity allows the gas molecules escape easily into the space. So guys, as the gravity, the effect of gravity is very low, so so here we can see some traces of the gases like oxygen, nitrogen, argon and helium, and they can reach here, okay, and can stay here for a long time as there is no effect of gravity. So guys, ये जो हमारा एक्सोस्फेयर था इसको बोलते हैं बाहरी मंडल, ठीक है, ये सबसे बाहर की, ठीक है, बाहरीतम लेयर है एक तरीके से हमारी, ठीक है, बाहरीतम लेयर है, ठीक है हमारी. और ये जो मतलब बेसिकली इसका जो मैं वो कहूँगा जो हाइट है इसकी, ठीक है, ये कहाँ तक फैली हुई है, ठीक है, वो है 960 किलोमीटर, ठीक है, 960 किलोमीटर अबव द थर्मोस्फेयर, यानी कि जहाँ पर थर्मोस्फेयर ख़त्म हो रही है, ठीक है, उसके ऊपर 960 किलोमीटर और, ठीक है, थर्मोस्फेयर से आगे 960 किलोमीटर, ठीक है, तो ये थर्मोस्फेयर से डिस्टेंस दिया हुआ है इसका, ठीक है. सो गाइज अगर हम इसका एक्चुअल डिस्टेंस देखें तो वो कितना होगा, यानी कि अगर हम थर्मोस्फेयर का देखें जाके वापस, तो थर्मोस्फेयर का था 513, ठीक है, अब इसमें हम 960 और ऐड कर देंगे, ठीक है, 960 और ऐड कर देंगे तो हमारा आंसर दे देगा, ठीक है, यानी कि 1473 किलोमीटर्स के आसपास, ठीक है. सो गाइज बेसिकली व्हाट आई एम टेलिंग हियर इज दैट एज दिस लेयर इज 960 किलोमीटर अबव द एटमोसफेयर, सो वी विल बेसिकली एड 960 किलोमीटर्स हेयर एंड आर आंसर वुड बी 1473 किलोमीटर्स. ओके सो तो अब वापस आते हैं अपने इस पर, ठीक है, इसका जो टेम्परेचर होता है गाइज वो 300 से लेकर 1650 डिग्री सेंटीग्रेड तक रहता है, ठीक है, जो टेम्परेचर है यानी कि जो तापमान है इस लेयर का वो 300 से लेकर 1650 डिग्री सेंटीग्रेड तक रहता है. उसके बाद इस लेयर के अंदर क्या है, कुछ कुछ आपको ट्रेसेस मिलेंगे, कुछ कुछ परत मिलेंगी कुछ गैसेस की जो कि अर्थ पे पाई जाती है, जैसे कि ऑक्सीजन, नाइट्रोजन, आर्गन और हीलियम, ठीक है. सो गाइज कभी कभार क्या होता है कि क्योंकि इस मंडल में यानी कि भारी मंडल यानी कि एक्सोस्फेयर है, यहाँ पर ग्रेविटी नहीं है, ठीक है, जबकि यहाँ पर ग्रेविटी का इतना इफेक्ट नहीं है, सो होगा क्या, ये जो गैसेस हैं बेसिकली वहाँ पर जाकर कभी कभार कुछ कुछ ट्रेसेस इनके पहुँच सकते हैं और वापस नहीं आएंगे अर्थ की तरफ क्योंकि वहाँ पर ग्रेविटी नहीं है, ठीक है. सो इट वॉज ऑल अबाउट एक्सोस्फेयर, द लेयर्स ऑफ एटमोस्फेयर आर फिनिश्ड नाउ. ओके सो द आर नेक्स्ट क्वेश्चन ऑफ दिस लेक्चर इज हाउ सन क्रिएट्स एनर्जी, ठीक है, सन यानी कि सूर्य ऊर्जा कैसे बनाता है, ठीक है. सो फर्स्ट ऑफ ऑल वी शुड नो व्हाट आर द कॉन्स्टिट्यूएंट्स ऑफ सन. सो बेसिकली हाइड्रोजन एंड हीलियम आर द प्रीडोमिनेंट गैसेस दैट कॉन्स्टिट्यूट सन, एंड व्हाट इज द रेशियो इन विच दे आर प्रेजेंट इन द सन, इट इज 3:1, दैट इज 3 parts ऑफ हाइड्रोजन एंड 1 part ऑफ हीलियम. ओके सो दिस इज द कॉम्पोजिशन ऑफ अर्थ सॉरी सन. And how sun is creating energy? It is due to the nuclear fusion reaction. Okay, so what is this nuclear fusion reaction in which many molecules fuse to form a single nuclei? Okay, so what happens is that several atoms or several molecules of hydrogen, what happens? They combine, they fuse together to form a helium nuclei. Okay, so I would say 4 atoms of hydrogen, when they fuse to form one helium, that is, note this point, 4 atoms of what? Hydrogen, that is 4H, they fuse
fuse to form one helium. Okay, one helium nuclei. That this H is showing hydrogen and He is helium. So one helium nuclei is formed, due to which a large amount of energy is liberated, and due to only this reaction, that is this fusion reaction, large amount of energy is created within the sun, and it can be radiated from the process of radiation. Okay, from the process of radiation, it reaches towards the earth. Okay, so guys, मैंने यहाँ अभी क्या बताया कि पहली बात तो यहाँ पर जो question है वो ये है कि सूर्य इतनी ऊर्जा कैसे बनाता है, ठीक है? So guys, सबसे पहले हमें पता होना चाहिए कि हमारा सूर्य किन गैसों से बना, क्या गैसें हैं उसके अंदर. तो guys, वो है hydrogen और helium, ठीक है? कौन सी ratio में? 3:1 में है, ठीक है? यानी कि तीन पार्ट है हमारे हाइड्रोजन के और एक पार्ट है हीलियम का, ठीक है? यहाँ तक आई होप आप सबको सब कुछ समझ में आ रहा हो, ठीक है? तो आगे अब बात आ जाती है कि ये इतनी ऊर्जा बन कैसे रही है, ठीक है? तो सूर्य परमाणु संलयन की प्रक्रिया द्वारा, यानी कि जो न्यूक्लियर फ्यूजन है जिसको हम बोलते हैं, परमाणु संलयन के द्वारा क्या कर रहा है, ये एनर्जी बन रही है. बहुत ज़्यादा हो क्या रहा है, चार हाइड्रोजन के एटम, ठीक है, ये फ्यूजन कर रहे हैं. फ्यूजन रिएक्शन में हो रही है ना, कि जितने ज़्यादा मॉलिक्यूल मिलकर क्या बनाते हैं, एक न्यूक्लियर में कन्वर्ट होते हैं और बहुत सारी एनर्जी लिबरेट हो जाती है, ठीक है, यानी कि बाहर निकलती है, ठीक है? ये चार हाइड्रोजन के एटम मिलकर एक हीलियम का एटम बना देते हैं, ठीक है? सो इसकी और प्लस होती है हमारे पास एनर्जी, ठीक है? एनर्जी बहुत ज़्यादा आ जाती है, ठीक है? इस ऊर्जा, ये जो ऊर्जा होती है, यही हमारे सूर्य की ऊर्जा, यानी कि सन की ऊर्जा होती है, ठीक है? बेसिकली जो कि ज़्यादा हेल्प करती है सन को एनर्जी बनाने में. और ये जो एनर्जी अर्थ तक कैसे पहुंचती है गाइस, रेडिएशन के प्रोसेस से, ठीक है? तो ये याद रखना आप, ठीक है? इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स निकलती हैं अंदर से, ठीक है? So guys, this was all about sun. Moving towards the our last slide, that is atmospheric pressure. So guys, इसके बारे में थोड़ा सा ज्ञान लो. Atmospheric pressure क्या होता है? So first of all, what is atmospheric pressure? That is वायुमंडलीय दबाव. Okay, the pressure at any point on the surface of Earth due to the atmosphere. So guys, any point on the surface of the Earth. Okay, so we are having atmosphere. What is atmosphere? Atmosphere is the envelope where air is reaching. जहाँ जहाँ पर air है वहाँ वहाँ पर atmosphere है. That is, atmosphere is where it is comprising of air. So that air, that height of the air is basically exerting some sort of pressure at that point. Okay, so that pressure is known as the atmospheric pressure. Okay, so standard sea level pressure is 76 centimeter on barometric scale. So guys, first of all, note that barometer is used to measure this atmospheric pressure, and on a normal sea level, I would say, okay, if this is a sea, so here the pressure exerted is 76 centimeter on barometric scale. Okay, that is known as the one atmosphere. Okay, one atmospheric pressure is also known as the 76 centimeter on barometric scale. Okay, so you must remember this. The third point here is mercury barometer is the device used for measuring atmospheric pressure. Moreover, who are known as the meteorologists? These are the one who studies about the atmospheric pressure and weather conditions of any region. Okay, so these are known as the meteorologists. Okay, so you must remember that. And the device that is barometer. Moreover, guys, the units, you must know about the units in which the pressure is measured. Okay, that are one atmosphere, that is 1 atm, one atmospheric pressure, or we just say it 76 centimeter on barometric scale. Okay, and the other units are 1 bar. Okay, and mostly 1 millibar is used by the meteorologist. 1 millibar. Okay, so you must note these units. Okay, you must remember these units. It can come in the form of MCQs. ओके, सो गाइस, अभी तो हमने किसके बारे में पढ़ा, एटमॉस्फेरिक प्रेशर, यानी कि वायुमंडलीय दबाव के बारे में, ठीक है? तो वायुमंडलीय दबाव क्या है बेसिकली गाइस? सबसे पहले हम याद करो कि मैंने एटमॉस्फेरिक के बारे में क्या बताया था पिछले लेक्चर में, कि जहाँ जहाँ हवा प्रेजेंट है ना, एक तरीके से आप वो मान लो, जहाँ जहाँ हवा है वहाँ वहाँ एटमॉस्फेयर है, ठीक है? तो वो जो हवा की हाइट है, ठीक है, वो बेसिकली क्या करती है, दबाव डालती है किसी भी पॉइंट पर अर्थ की, धरती की किसी भी जगह पर, ठीक है? वो दबाव डालती है, उस दबाव को बोलते हैं वायुमंडलीय दबाव, यानी कि एटमॉस्फेरिक प्रेशर, ठीक है? तो होता क्या है कि ये जो, अगर हम जो इसके लिए हम कहते हैं कि वो इंस्ट्रूमेंट जो यूज़ होगा इस प्रेशर को नोट करने के लिए, तो गाइज वो है बैरोमीटर, ठीक है? तो बैरोमीटर पे रीडिंग क्या आती है, 76 सेंटीमीटर, यानी कि 76 सेंटीमीटर पर बैरोमीटर रीडिंग देता है, कहते हैं कि ये है प्रेशर, ठीक है? ये प्रेशर है जो कि समुद्र के, जो मतलब मैं बोलूँगा मानक समुद्री स्तर पर, ठीक है, जो दबाव डालता है ना, ठीक है, यानी कि कोई भी सी लेवल है, ठीक है, ये समुद्र है हमारा, ठीक है, यहाँ पर कोई भी हमने एवरेज मीन सी लेवल मान लिया, और इस पर जो प्रेशर लग रहा है ना गाइस, वो आता है ऑलमोस्ट 76 सेंटीमीटर, यानी कि 76 सेंटीमीटर के बराबर. 76 सेंटीमीटर किस पर, बैरोमीटर के ऊपर. ये बैरोमीटर का डिवाइस कुछ कुछ ऐसा होता है, ठीक है, इसमें थोड़ा सा पानी बड़ा होता है, थोड़ी सी ये मरकुरी होती है, ठीक है? तो ये 76 सेंटीमीटर कुछ ऐसे हम मेजर करते हैं इस पर, ठीक है? सो सॉरी वेट,
यस, तो ये जो 76 सेंटीमीटर ऑफ बैरोमेट्रिक मर्क्यूरी, ठीक है, मर्क्यूरी बैरोमीटर, ठीक है, पारा होता है इसके अंदर, ठीक है, मर्क्यूरी बैरोमीटर, तो ये क्या बेसिकली एक एटमॉस्फेयर है, ठीक है, इसको हम एक एटमॉस्फेयर भी लिख सकते हैं, ठीक है, ये भी यूनिट है, और दूसरी यूनिट क्या है प्रेशर को नापने की, वो है एक बार, जो कि कौन यूज़ करते हैं, मीटियोरोलॉजिस्ट, ठीक है, मीटियोरोलॉजिस्ट क्या होते हैं, मौसम विज्ञानी, ठीक है, जो वायुमंडलीय दबाव के बारे में पढ़ते हैं, ठीक है, तो एक बार हो गया, और मोस्टली ये जो यूज़ करते हैं वो है 1 मिली बार, ठीक है, ये आपको याद होना चाहिए कि अगर मोस्टली आ गया ना, मोस्ट कॉमन यूज्ड इज 1 मिली बार बाय मीटियोरोलॉजिस्ट, यानी कि मौसम विज्ञान के बारे में, ठीक है, जो मौसम विज्ञानी होते हैं वो ये यूनिट यूज़ करते हैं. सो गाइस, दिस वॉज ऑल अबाउट द एटमोसफेयर, ठीक है, हमने काफ़ी कुछ कवर कर लिया एटमॉस्फेयर के बारे में, ठीक है, इन द नेक्स्ट लेक्चर वी विल डिस्कस अबाउट द ह्यूमिडिटी एंड सम ऑफ दिस लेक्चर्स ऑफ बायोलॉजी विल आल्सो बी अपलोडेड, ओके, सो स्टे सब्सक्राइब्ड एंड डू विजिट द प्लेलिस्ट ऑफ आर चैनल, ठीक है, सब्सक्राइब, जो गाइज जो नए थे प्लीज़ सब्सक्राइब कर लो चैनल को, और साथ ही साथ बेल नोटिफिकेशन दबा दो ताकि आप तक हमारी सारी इन्फॉर्मेशन टाइमली पहुँच जाए, ठीक है, प्लेलिस्ट को ज़रूर विजिट करिएगा, टॉपिक वाइज बनी हुई है, ठीक है, एंड बायो के भी लेक्चर्स अपलोड होंगे, ठीक है, सो गाइज ऑल द बेस्ट, स्टडी स्मार्ट.